नमस्कार। सोनपुर मेला में चिड़िया बाजार लगने जा रहा है। हमारे पीछे ये देखिए किस तरह से बांस बल्ली लगाया जा रहा है और आज से 2-3 दिन बाद यानी कि लोग बता रहे हैं कि सैटरडे शनिवार या रविवार से यहाँ चिड़िया बाजार स्टार्ट हो जाएगा। कब चालू होगा? परसों। अभी 2-3 दिन के बाद लगेगा। अभी तो खांचा तैयार हो रहा है, अगले सैटरडे संडे से चालू हो जाएगा। लेकिन क्या क्या इसमें दिखेगा सर? कुत्ता है, बिल्ली है, चाइनीज सामान आएगा, कबूतर तो गवर्नमेंट बंद कर दिया। तो जो लगातार इसको लेकर के लोग पूछ रहे थे कि चिड़िया बाजार कब लगेगा, शुरू हुआ कि नहीं हुआ, उनके लिए ये राहत भरी खबर है या कहिए तो खुशी की खबर है कि चिड़िया बाजार मेरे पीछे उसकी तैयारी हो रही है। इसमें जैसे ही चिड़िया बाजार सजेगा और इसमें जानवर लाए जाएंगे, फिर से हम आपके साथ जुड़ेंगे और उसका एक एक अपडेट आपको बताएंगे। आप लगातार इसके लिए हमारे चैनल के साथ बने रह सकते हैं। धन्यवाद।